क्या आपको भी शोल्डर पेन की प्रॉब्लम है, ठीक है ना। कैसे पता करें कि मेरे को शोल्डर पेन है या फ्रोजन शोल्डर है, समझो ना, ये बहुत सारे लोग इसी में कन्फ्यूजिंग होते हैं। तो उसके लिए एक टेस्ट होता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं एप्रीहेंशन टेस्ट। कुछ नहीं करना, आपने ऐसे सीधे लेटना, ठीक है ना, बेड पे आप नॉर्मल ऐसे सीधे लेटिए, फिर ऐसे करना हाथों को ऐसे करके आपने पीछे लेके जाना, ठीक है ना, पीछे ले गए फिर वापस आ गए। अगर आपका हाथ पूरा पीछे चले जाते हैं तो आपका फ्रोजन शोल्डर नहीं है, वैसे पेन है। अगर ये पूरे नहीं जाते, 60 डिग्री तक रह जाते, उससे ऊपर नहीं जाते, तो आपको फ्रोजन शोल्डर है, समझो। इसमें अलग अलग डिफरेंस होता है।